हाँ बोलो भाई, क्या चाहिए? मुझे प्लेन में शर्ट चाहिए। प्लेन में शर्ट चाहिए, मिल जाएगी ना? अभी रुको भाई, वो प्लेन में 3 नंबर में शर्ट रखी हुई ले जाओ। लो भाई प्लेन में। ले भाई हेलीकॉप्टर में, हेलीकॉप्टर में लो भाई तुम। बड़े खतरनाक लोग हैं। तुम प्लेन की बात करते हो, ऐसे ही कपड़ा कहीं मिल जाना भाई, नाम फेर देना। लो देखो शर्ट, शर्ट देखो तुम, सिर्फ ये देखो, ये देखो हेलीकॉप्टर, प्लेन नहीं हेलीकॉप्टर। देखो भाई शर्ट देखो तुम भाई। अरे कहाँ जा रहे हो भाई, देखने जाओगे भाई? भाई